तो भी भाई तो हेलो गाइस, आज मैं काफ़ी थका हुआ हूँ गाइस, इसलिए क्योंकि गाइस बहुत दिनों से ना मेरी बैक में थोड़ी इंजरी आ चुकी थी। जिम करते हुए मेरी लोअर बैक में इंजरी आ गई थी, तो मैंने डॉक्टर पीयूष जैन जी से बात करी, जो कि हैं जेम स्पाइन क्लिनिक के मतलब काफ़ी एक्सपीरियंस डॉक्टर हैं, और ये फिजियोथेरेपी और बहुत सारी प्रैक्टिस करते हैं। इनको वो कप थेरेपी भी आती है जिसकी हम बात कर रहे थे। तो गाइस चलो आ जाओ, अंदर मिलते हैं उनसे और अपनी ये जो दिक्कत है इसको सॉल्व। तो गाइस ये रही आके ओनर डॉक्टर पीयूष जी, कैसे हैं सर? हेलो। बढ़िया। तो आज क्या क्या करने वाले हो, थोड़ा आपको बताया था लोअर बैक में थोड़ी दिक्कत थी और थोड़ी शोल्डर में भी थोड़ी सी प्रॉब्लम थी, तो वो सॉर्ट कर दो आज, बिल्कुल आज फिट करके भेजो मेरे को। आज हम इनकी अलाइनमेंट करेंगे, कायरोप्रैक्टिक अलाइनमेंट, नेक की भी, थोरेसिक की भी, लंबार की भी, और उसके बाद हम कपिंग थेरेपी करेंगे। अच्छा। और फिर उसके बाद मसाज गन से सारा बॉडी को रिलीज कर देंगे। नहीं, कपिंग थेरेपी दो टाइप की होती है, एक होती है वेट वाली जो आप बता रहे थे, उसमें बहुत टाइम लगता है, और एक होती है ड्राई वाली। तो उस मतलब डिफरेंस क्या है, थोड़ा बताओ। ड्राई कपिंग एक सिंपल कपिंग थेरेपी होती है जो ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाने के लिए होती है उस पर्टिकुलर एरिया में। अच्छा, जहाँ मतलब इश्यू आ रहा है। हाँ, और जो वेट कपिंग होती है उसमें क्या होता है, हम ब्लड टॉक्सिन्स के थ्रू बाहर निकाल लेते हैं। अच्छा। तो जब हम वेट कपिंग करते हैं, जिसको हिजामा भी बोलते हैं, हिजामा हाँ, तो वो एक ऑल्दो एक अलग प्रोसीजर है। फर्स्ट वी गो फॉर द ड्राई कपिंग, लेकिन किसी को प्रॉपर डिटॉक्स कराना है, किसी को लगता है कि प्रॉब्लम ऐसे सब कुछ करके नहीं हो रहा, तो फिर वो एक अलग थेरेपी जिससे ब्लड सर्कुलेशन निकल के और बाहर आ जाता है टॉक्सिन्स के रूप में, और फिर वो वाइप ऑफ हो जाता है। और ये बताओ यहाँ क्या क्या और सर्विसेज मिलेंगी, मतलब और क्या क्या? हमारे यहाँ हर तरीके के पेन, सर्वाइकल, हेडेक, बैक पेन, नी पेन, अलाइनमेंट, स्पाइनल पोस्चरल प्रॉब्लम, हर तरीके की नॉन इन्वेसिव जितनी भी तरीके टेक्निक्स होती है वो सारी फॉलो की जाती है। तो गाइस मेरे फ्रेंड ने रिकमेंड करा कि आप डॉक्टर पीयूष जी से मिलिए, बेस्ट है यहाँ के, ईस्ट दिल्ली में इनसे बढ़िया यहाँ कोई नहीं है। तो आज ये करते हैं, तो स्टार्ट करें? चलो चलते हैं आज। क्या हो गया? अरे क्या हो गया सारवी? अरे क्या बात होगी भाई? लोअर बैक में दिक्कत आ गई बड़ी वाली। कोई नहीं, भाग है, सही हो जाएगी। तो गाइस नीचे से डर तो लग रहा है भाई। ऐसे पहली अलाइनमेंट होती है ना, तो सर्वाइकल से शुरू करते हैं। तो पहले नेक को हल्का सा रिलीज करेंगे, दोनों हाथ साथ रख लो, यहाँ पे सांस लेते रहना है, सांस नहीं रोकनी, ठीक है। जब मैं बोलूँगा सांस लो, नाक से लेनी है, मुंह से छोड़नी है। कोई दिक्कत? रिलैक्स, नाक से लो, मुंह से छोड़ो। अच्छा लग रहा है गाइस। नाक से सांस लो, मुंह से छोड़ो, रिलैक्स। पूरा ऊपर से नीचे तक ऐसा लगा कि खुल गया। ये क्या है डॉक्टर जी? ये है पूरा ना रिलीज है। अच्छा, पूरी जैसे भी कटकट इधर खुली, इधर खुली, तो ये सिर्फ ऊपर की खुली। अच्छा। अब ये ऊपर से नीचे तक की खुली। अच्छा, पूरी लोअर बैक तक मतलब हाँ। सही होगा। सांस लेते रहना है। ड्राइविंग बहुत होती है तुम्हारी? ऐसे दोनों घुटने मोड़ लो। हाँ, नहीं, जैसे फोल्ड करो सिंपल ऐसे। हाँ, अभी नाक से सांस लो, बॉडी रिलीज छोड़ो, रिलैक्स। एक बार और, एक बार और। अब चल गया पीछे तक, यहाँ तक आ गया अब। वो इसीलिए ना, वो क्या होता है कि ड्राइविंग वालों को क्या है, एकदम से नहीं खुलता, तो अलग अलग सेक्शन में खुलना पड़ता है। तो ड्राइविंग ज़्यादा करना भी गलत है मतलब। पॉस्चर अच्छा रखो ना। सही। पीछे वो रखता हूँ, वो जो होता है वो तो और ख़राब है, हैं? बताऊँगा तो। इधर करो ये। हाँ, बॉडी ढीली छोड़ देना, रिलैक्स, रिलैक्स। नाक से सांस लो, मुंह से छोड़ो।
गाइस रिलैक्स हो गई पूरी बॉडी, अभी मजा आ गया कसम से। पोर्शन दिया जाता है ना, अभी ऐसे ही रहना है। गाइस जो भी ज़्यादा ड्राइव करता है, बाइक चलाता है, एक बार ये चीज़ करवा लेना, बहुत हेल्प मिलेगा इस चीज़ से। You can speak loud also. Loud भी बोल सकते हो कभी। ये सारे हमारे जॉइंट्स को ना रीअलाइन करते हैं अपनी पोजीशंस पे। इस वाली नी में कभी पेन आया है तुम्हें? कभी कभार आता है, कभी कभार। नीचे ना साइड करने के लिए खड़े हुआ अच्छा सीधे ऐसे ना। नहीं, कमर पे जोर आता है। ये भी सीन है गाइस। दोनों हाथ के पीछे मुंह से सांस लो, मुंह से छोड़ो, लिफ्ट करो दोनों को, ठीक है? मुंह से सांस लो, मुंह से छोड़ो। अभी दोनों हाथ ऐसे आगे यूं क्रॉस, ऐसे ऐसे ऐसे। लो। ये अब था जाके फाइनल। अब जाके हुआ है। निकल गया सारा, रिलीज हो गया। थोड़ा सा बच रहा था, अब अच्छा लग रहा है। थोड़ी शोल्डर में भी दर्द हो रहा, मतलब वेट वेट उठाते हैं ना, थोड़ा वो दर्द सारा है। जब आप कपिंग करेगी ना तो सारा इसमें निकल जाएगा। तो ये कौन सी प्रैक्टिस थी ये बता दो। ये थी कायरोप्रैक्टिक अलाइनमेंट। कायरोप्रैक्टिक अलाइनमेंट हमारी कंप्लीट हो चुकी है और काफ़ी रिलैक्स हो चुकी है बॉडी। ऐसा लग रहा है कि मैं 3-4-5 घंटे सो के आया हूँ। मतलब माइंड को एक अच्छा लगा, एक एक जॉइंट खुल गए। तो जो ये ऐसे तो दबी भी होती है ना उसमें वो रिलीज हो जाती है, तो थोड़ा रिलैक्स। तो आपने कुछ पॉइंट बताया, मतलब सीधे ना उठो, थोड़े से करवट लेके उठना है। लेफ्ट या राइट साइड में। हाँ, और सोना सीधा चाहिए या टेढ़ा? सोने में कोई दिक्कत नहीं है, यू कैन स्लीप स्ट्रेट ऑल्सो। जिनको स्पाइन की प्रॉब्लम होती है हम उनको बोलते हैं कि दे शुड नॉट स्लीप स्ट्रेट, क्योंकि उनको डायरेक्ट स्पाइन पे प्रेशर आएगा। इधर दे कैन स्लीप राइट साइड और लेफ्ट साइड। सीधा सोता ना थोड़ा, कई बार सांस लेने में प्रॉब्लम आती है, तो मैं लेफ्ट या राइट हो जाता हूँ। हाँ, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा। तो अब करवाते हैं गाइस कपिंग। तो कपिंग करवाते हैं। तो गाइस अब हो रही है हमारी ड्राई कपिंग थेरेपी। वेट होती है उसको कहते हैं हिचामो, जिसमें ब्लड निकलता है। इसमें ब्लड नहीं निकलेगा, नीडल मार के बस थोड़ा सा मतलब उस पॉइंट को हील करा जाएगा। तो पूरा दिखाते हैं, क्योंकि ये बहुत बड़ा प्रोसेस है, इसलिए हम टाइम लैप्स दिखा रहे हैं। और टाइम लैप्स देखो, समझो। अरे क्या हो गया सारवी, क्या हो गया? दर्द हो रहा है भाई, बहुत दर्द। क्या करूं भाई, दवाई लाऊं क्या, क्रोसिन लाऊं? इससे ज़्यादा दर्द तो दिल में है रे। है दिल का कोई इलाज नहीं है भाई, उसका कोई इसका तो इलाज करवा देंगे, दिल का उसका इलाज इलाज नहीं 11 बजे होगा स्टार्ट। है। क्यों भाई, क्या होगा ऐसा 11 बजे? ओ भाई दोस्तों देख सकते हो ये क्या हो रहा है? मेरे को तो दिख ही नहीं रहा भाई, क्या हो रहा भाई फंफोले से उग गए इसमें तो। है? हाँ यार, भाई दर्द तो देखा हो भी रहा नहीं। है। बहुत ज़्यादा, मतलब इतना भाई भी दर्द नहीं है। हल्क वाली हो गई स्किन, हल्क की होती है ना चमड़ी जैसे, हार्ड। और इसके निशान 4-5 दिन तक रहेंगे। मतलब ये डिटॉक्स कर देगी बॉडी को, अच्छा कर देगी मतलब। सही है। तो कैसा लग रहा है वैसे ऐसा? अभी तो ओके लग रहा है, रिलैक्स मिल रहा है? तो मैं भी करवा सकता हूँ? सब करवाओ यार, मैं तो कह रहा हूँ जो भी है इस दुनिया में ये करवा के जाओ। इडली वड़ा। Eventually. और टाइट कर दिया। बस 1 मिनट के लिए। ओ भाई,
इससे क्या होगा जी? इससे क्या होता है कि एक बार इनको ना टाइट कर देते हैं जिससे मैक्सिमम सेक्शन मिले। कुछ ज़्यादा ही टाइट कर दिया आपने। बस 1 मिनट में निकाल भी देंगे। सांस ले रहा हूँ भाई, खिंच रहा है पूरा। लग रहा है इतनी देर से रिलैक्सिंग है, ज़्यादा कुछ नहीं है, देखने से ज़्यादा लगता है। सही बात है ना, फर्स्ट टाइम हो रहा है, फर्स्ट टाइम एवर इन इंडिया। अब हो रहा है दर्द। हाथ ऊपर कर लूँ? इडली बड़ा। क्या हो गया सारवी? हाँ जी, अच्छा लग रहा भाई कूद रहा है इधर उधर। अब लगेगी गन। गन? क्या बात है। हाथ ऐसे पीछे। राइट लेनी है, बढ़िया। अभी अभी खाते हैं राइट। डॉक्टर साहब ने बता दिया। बैक की करीब। तो देखो दोस्तों, ऐसे पता लगा क्योंकि यहाँ ज़्यादा रेडिश है, इस वजह से यहाँ ज़्यादा ब्लड बैक की है, करीब ही 15 दिन। यहाँ कम है। क्या नहीं करिए। अब क्या होगा डॉक्टर साहब? अभी हमने गन से ये सारी जो मसल्स है ना, जी। इन सबको जो जो ये पोर्स बने हुए हैं, इन सब पे मसल्स को एक बारी रिलीज कर देंगे। ठीक तो है। उससे जो सर्कुलेशन सारा आया है वो और ज़्यादा अच्छे से इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाएगा। कर देंगे। है ना, स्लो। पूरे एसआर भी नीडल लगने वाली है। तैयार है भाई अपना? डरेगा तो नहीं? क्या आवाज। कोई मुझे डरना छोड़ दिया रहा है। टैटू की नीडल के बाद अब इनको ये क्या बात पेन है। कम करने वाली नीडल लगेगी। वो पूरी घुस गई, देखो भाई साहब। लग रहा है दर्द? हैं? कोई मुझे डरना छोड़ शेर दिया है तुम्हारा। भाई को मैंने ट्रेंड कर दिया अपने साथ रख के। तलवारें चलाने वाले नीडल से नहीं डरा करते। इससे क्या होगा ये? ये हमारे ना पेन गेट मैकेनिज्म को रीबूट कर देता है। ओ भाई, कि जो एक पेन आपका चलता रहता है ना, तो एक सिस्टम में होता है। खुदकुशी सी होती थोड़ी। तो वो उसमें क्या होता है कि ये इसको ना रीबूट कर देता है। हमने मसल्स को रिलीज करा, अलाइनमेंट करा, क्या फिर उसके बाद हमने गन से रिलीज करा। अब ये हम इसको पेन फिनोमिना को रीस्टार्ट कर रहे हैं, रीबूट कर रहे हैं। तो थेरेपी सारी हो चुकी है। हाँ, तो भाई से पूछते हैं इसके बाद कैसा लगा। तो नीडल निकल चुकी है अब। और बहुत है इतनी बड़ी नीडल। ये वाली निकली ना, तो राइट साइड वाली तो थोड़ा पता चला। राइट साइड थोड़ी सी ना टाइटनेस है। किस करवट से होता है ऐसे, लेफ्ट राइट कोई? हाँ ऐसे ही राइट साइड करके। राइट में से होता है ना, राइट साइड की थोड़ी सी टाइट है। हाँ वहाँ कुछ निकला ना, पता चला कुछ निकल रहा है बॉडी में। गाइस ट्रीटमेंट पूरी हो चुकी है। थैंक यू पीयूष जी, मज़ा आ गया। तो अपनी एक बार लोकेशन बता दो ताकि कोई आए तो। 134 ऋषभ विहार, करकड़ुमा। तो गाइस किसी को भी कोई भी प्रॉब्लम हो बैक में या कोई भी बॉडी में समस्या हो, सारा इलाज है इनके पास। ठीक है जी, चलते हैं। ओके, थैंक यू। और वीडियो को क्या करना है? सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर। और फैला दो, कमेंट करो यार, लेवल 2 कराएं या ना कराएं। लेवल 2 की एक झलक दिखा दें? दिखा दे। चलो लेवल 2 की झलक दिखा देते हैं। भाई ने करवा लिया लेवल 1 हिजामा। तो गाइस बताओ ये चीज़ हम करवाएं, लेकिन नेक्स्ट वीक करवाएंगे। अभी तो काफ़ी दर्द हुआ है, नेक्स्ट वीक करवाते हैं। अभी हम चलते हैं घर। बाय। मेरे भाई का नाम क्या है? करने को करा दूं मैं भी छावनी परेड, पर अपने माथे पड़ते सारे बावली तरेड़। मुझसे पहले लड़के आ जाएंगे सूतने, और तेरे लूप पे जूत बजेंगे थूत पे। लेवल ही अलग है तेरे भाई का।